घूम रहा है। पठो में मेरे एक फोन आया। कहाँ है? ये देख। ये भाई के पास चप्पल ही पहन के आई है। एक दो हाँ क्या है ये? पता नहीं बंदा कोई लाइट तो बदल गई है तो सुना तो मैंने किन्ने करी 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 टॉर्च नहीं फोन करियो फोन करी नहीं ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਨਾ ਆਨ ਦ ਰੇਸ ਨਹੀਂ ਆਹੋ कभी कभी ना वो लाइट होती है नहीं नहीं तो गाड़ी आप पे होगी कुछ थोड़ी होगी ਹਾਂਜੀ ਜੀ हेलो ਹਾਂਜੀ जी सर देखे कर दी ना मैं देख लिया सर तो एक साइड की इंस्टा लिया है नहीं ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ये पर मतलब कि ये फिर एक साइड मतलब कि कोई लाइट के फिर कोई चलाया करता फिर या फिर ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਹੀ ਹੈ पता नहीं यार मेरी गल सुनो ना